Reaction TV. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائیوں بہنوں, بڑے بزرگوں, میرے ساتھیوں, بھائیوں, میں دیر سے آنے کا مطلب ہے میری طبیعت خراب ہے, میری آواز صحیح نہیں ہے. یہ ممبئی میں جو میٹنگ ہوئی تھی اس سے پہلے سے میری طبیعت گلا خراب ہے. آپ لوگ جانتے ہیں میں نے میٹنگ میں بھی مائک پہ بات نہیں کیا کیونکہ میری آواز خراب ہے, اسی لیے غلا خراب ہونے کی وجہ سے میں ویڈیو نہیں بنا پا رہا ہوں. اور کچھ لوگ ایسے کہتے ہیں کہ نبی فرار ہے, حیدرآباد کا یاجوز کہتا ہے کہ نبی فرار ہے, ایف آئی آر ہوئی ہے. تو کیا ہے, کون سی بلا ہے ایف آئی آر, اور کیسی ایف آئی آر ہے یہ بھی سوچنے کی بات. میرا روڈ کا ماجوز اپنی بیوی کا استعمال کر کے مجھ پر غلط تہمت لگا کے, غلط الزام لگا کے ایف آئی آر کر چکا ہے, جو اسے کمپنی کے نام سے کرنے کو نہیں ہوا. میرے بھائیو, جو انسان اپنی بیوی کا استعمال کرتا ہے, جو انسان اپنے گھر کی عزت کو نیلام کرتا ہے, وہ انسان انسان کیا ہے, وہ مسلمان مسلمان کیا ہے. میرے بھائیو, آپ کو پتا ہونا چاہیے ممبئی شہر میں ہر گھر کے دو دروازے ہوتے ہیں, ایک تو اندر کا مین دروازہ اور اس کے بعد باہر کا سیفٹی ڈور, یہ دو چیز کبھی بھی ہوتا ہے. اور میں نے کبھی آج تک اس گلی میں نہیں گیا, نہ اس کے گھر کا پتہ مجھے پتہ ہے, یہی کسی نے بولا تھا تو مجھے معلوم تھا. میں نے ایسے کبھی کسی گھر پہ جاتا نہیں. مجھے کچھ لوگ بلاتے ہیں, اپنے انویسٹر بھائی بلاتے ہیں, بہنیں بلاتی ہیں, ابھی بھائی گھر پہ آؤ, میں نہیں جاتا. اس کے گھر پہ میں کیا کرنے جاؤں گا, اور وہ بھی دارو پی کے, اور وہ بھی دارو پی کے, جو انسان کبھی سپاری نہیں کھاتا, جو انسان کبھی پان نہیں کھاتا, جو کبھی نشہ نہیں کرتا, اس انسان پہ آج دارو پینے کا الزام لگا کے گھر میں جا کے ہاتھ پکڑ کے وہ برابر سے اپنے سے دروازے سے باہر چلا جاتا ہے. اور یہ ممبئی شہر ہے میرے بھائیو, ممبئی شہر میں پتہ ہے آپ کو گلی گلی میں کیمرے لگے رہتے ہیں, روڈ پہ, چوراہے پہ, ہر سوسائٹی میں, گراؤنڈ میں, ہر سیڑھی پہ, ہر ایک جگہ پہ کیمرے لگے ہوتے ہیں. جب آدمی انٹری مارتا ہے اندر گیٹ میں تو اس کے اوپر کیمرہ لگ جاتا ہے, اگر اس میں گلی میں نہیں تو وہاں سے جب انٹری مارتا ہے گلی کے اندر تو کیمرے لگے رہتے ہیں. ہر بینک, وہاں بینک بھی ہے, وہاں پر ہر ایک جگہ پہ کیمرے ہیں. تو بتاؤ, ثبوت دو, دکھاؤ کہ بندہ کیسے تمہارے گھر تک پہنچا, تم نے دروازہ کیسے کھولے, تم نے دروازہ کس طرح سے کھولے اور کیوں دروازہ کھولے, ہاں تم نے کون سی منشا سے دروازہ کھولے, یہ بتاؤ. جب تمہیں پتا ہے کہ یہ دارو پیا ہوا ہے تو تم نے دروازہ کیسا کھولے, اور میں تو جانتا بھی نہیں, تم مجھے نہیں جانتے, تو تم نے گھر کے اندر کیسا لیے, یہ ایک سوچنے کی بات ہے. ایسی بزدلانہ حرکت کرنا, یہ الٹا ان پر کیس بن سکتا ہے انشاءاللہ, بہت جلدی یہ الٹا پڑ جائے گا, پاسا پلٹے گا اور بہت جلدی پلٹے گا. اور مجھے کہا گیا کہ میں فرار ہوں, میں فرار نہیں ہوں, میں اپنی جگہ پہ محفوظ ہوں, اپنی جگہ پہ ہوں, میرا روڈ میں ہوں, گھر پہ ہوں. یہ لوگ ایسے ایسے جھانسے میں دے رہے ہیں, لوگوں کو پھنسانے کی کوشش کر رہے ہیں جو کہ خود پھنس رہے ہیں. میرے بھائیو, میں اتنا ناکارا اور اتنا کوئی بڑا گنہگار نہیں ہوں, میں نے آج تک کوئی گناہ نہیں کیا, میرے اوپر آج تک کوئی کمپلین نہیں ہوئی. جو پہلی ایف آئی آر ہوئی وہ بھی جھوٹی ایف آئی آر, جو کہ سبھی لوگوں کو پتا ہے کہ یہ ہیرا گولڈ کی وجہ سے یہ غصہ نکالا جا رہا ہے, اور ایک عورت کا استعمال کیا جا رہا ہے, ایک مرد اپنی بیوی کا استعمال کر کے اسے پھنسانے کی کوشش کر رہا ہے. میرے بھائیوں, یہ دنیا جانتی ہے, اور سب سے پہلے کورٹ پوچھتی ہے کہ ثبوت دو, ثبوت. اور ہم چاہتے ہیں کہ ڈی این اے کراؤ, جب میں نے ہاتھ پکڑا تو ڈی این اے کرنا چاہیے, اس کا ٹیسٹ ہونا چاہیے.
और मेरा भी डीएनए होना चाहिए कि दारू पिया था क्या नहीं पिया था, दारू पीता भी है ये कभी या नहीं पीता है, पान खाता भी है या ये नहीं करता है भी खाता है, या नशा करता है क्या नहीं करता है, ये डीएनए होना चाहिए। मेरे भाइयों मुझे बहुत हंसी आती है, मैं खामोश बैठा हूँ क्योंकि मेरी आवाज़ बंद है। मेरे भाइयों वो भी वो छोड़िए, यहाँ तक के मैं आपको कहता हूँ उनकी है मेरे पास सबूत। कहा गया था कि नबी अवती मीटिंग में नहीं आना चाहिए, मैं सुबह गया मेरी फैमिली के साथ, पूरे बैनर बांधा, मेरे पास है रिकॉर्डिंग बाद में डालूँगा, सब कुछ बैनर बांधा, सब कुछ किया और अल्हम्दुलिल्लाह कई तादाद में इतने लोग आए, इतने लोग आए, इतनी खुशी हुई, इतनी खुशी हुई कि सभी लोग आए और एकजुटता का सबूत दिखाए और इतने लोग आकर अपनी मीटिंग को कामयाब किए। ये नरगिस आपा और मैंने मिलके जो मीटिंग किए थे आज अल्हम्दुलिल्लाह हमने कामयाब किए। इसके पीछे भी हाथ था कैंसिल करने का मीटिंग को, ये प्रोग्राम को रद्द करने का भी बहुत सी साजिश चल रही थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैंने और नरगिस आपा ने डट के मुकाबला किया और हम दोनों ने मिलके ये प्रोग्राम को, इस मीटिंग को सक्सेस करने में कामयाब हुए। और हमारी मंशा एक ही थी, लोगों को लेके चलना, लोगों को एकजुटता करना और लोगों के दिमाग में जो गलत फहमियाँ हैं इसे दूर करना। हमारी मंशा एक ही थी, हमारा मकसद एक था, हम एक हैं और एक रहेंगे, हाथ से हाथ कंधे से कंधा मिला के चलेंगे, कभी शैतानों की बातों में नहीं आएंगे। मेरे भाइयों बहनों आप लोगों को देखना होगा, जो काम करता है, जो आगे बढ़ता है, उसके ऊपर कभी भी कोई भी अपनी बीवी के साथ लेके जाके इल्ज़ाम लगा सकता है। आज दारू पी के छेड़ने का इल्ज़ाम, कल हो सकता है रेप करने का इल्ज़ाम, परसों हो सकता है मर्डर करने का इल्ज़ाम, आने वाले समय में कई ऐसे इल्ज़ाम तराशी होना चालू होंगे। अब तो ये भी मालूम पड़ा, आज वीडियो देखा बाबू साबिर की, माशाल्लाह बाबू साबिर की दूसरी शादी हो गई, मुझे भी नहीं मालूम था। मुबारक हो बाबू साबिर भाई को, मैं मुबारकबाद देता हूँ, दो शादी किए, आज मुझे भी नहीं मालूम था, ये शायद साबिर भाई को भी नहीं मालूम था। ये कैसी कैसी बातें करता है बुजदिल इंसान, बेहुदा इंसान किसी की शादियां करा देता है, क्या क्या बातें करता है, जरी भी थोड़ी भी अक्ल नहीं है। लोग परेशान हैं, लोग तड़प रहे हैं, लोग अपने पैसे के लिए परेशान हो रहे हैं और ये लोग आए दिन मुसीबत पे मुसीबत लोगों पे डाल रहे हैं। मैं कहता हूँ, मैं बदवा देता हूँ ऐसे जितने भी लोग हैं, जितने भी जो परेशान कर रहे हैं ऐसे लोगों को, मैं ऐसी बदवा देता हूँ, या अल्लाह इनके घर में इन लोगों को जिससे ज़्यादा प्यार है, घर में जिससे ज़्यादा प्यार करते हैं ये लोग, अल्लाह उस पे ऊपर मुसीबत डाले, अल्लाह उस पे ऊपर बहुत बड़ी मुसीबत डाले, जिसको जो इंसान जो मुसीबत दे रहे हैं हीरा गोल्ड कंपनी को, उन लोगों के घर में जो इंसान जिससे ज़्यादा प्यार करता है उस पे अल्लाह करे ऐसी मुसीबत आए, ऐसी परेशानी आए तो ये देख नहीं पाए और तड़पता रहे, ये मेरी बदवा है। और ये 15 लाख 20 लाख लोगों की बदवा मैं इन लोगों के ऊपर देता हूँ जो हीरा गोल्ड कंपनी पर शैतान बनकर टूट रहे हैं, शैतान बनकर यानी बदवा ले रहे हैं, ऐसे लोगों की मैं घर में, ऐसे लोगों की जो बंदा भी है अपने घर में जिससे ज़्यादा प्यार करता है, या अल्लाह उस पे ऊपर ऐसी मुसीबत डाल दे, ऐसी मुसीबत डाल के ऐसे तड़पा दे तो वो इंसान कभी ज़िंदगी में ठहरे नहीं। ये मेरी आज मैं बदवा देता हूँ। शायद हो सकता है बोलने वाले बोलेंगे कि नबी भाई ऐसी बदवा क्यों दे रहे हैं, मैं कभी देता नहीं, लेकिन आज मजबूरन दे रहा हूँ। जो इंसान अपनी बीवी को इस्तेमाल करके वो FIR करवा सकता है तो वो इंसान इंसान हो ही नहीं सकता। आज मैं वीडियो बनाने का मतलब ये है, मेरी तबीयत ख़राब है इसीलिए मैं ऑडियो बना रहा हूँ, इसीलिए बना रहा हूँ ताकि मेरी तबीयत ख़राब है, आवाज़ सही नहीं है इसीलिए मैं। और ये मत समझना कि नबी डर गया, नबी हार गया, नबी रुक गया, नबी झुक गया, ये कभी झुकने वाला नहीं है। ये वो दरख्त है, सीधा खड़ा है तो खड़ा ही रहेगा हमेशा इंशाल्लाह, कभी पीछे नहीं हटेगा। ये मेरे पैसे लगे हैं, किसी के पैसे नहीं है, किसी के बाप के पैसे नहीं है, जिसके पैसे हैं वो ज़रूर बोलेगा, ये इसका हक है, वो हक आपको, आपका हक है, आपको बोलना पड़ेगा। और वो दिखा दिए हम लोगों ने मीटिंग करके, ये जब बता दिए कि देखो मुंबई में कितनी बड़ी मीटिंग हो सकती है, अगर मैं चाहूं तो मैं बड़ी बात नहीं करता, अगर एक आवाज़ मारूं तो मैं कहता हूं कि वो आज़ाद मैदान भी पूरा भर जाएगा, इतना मुझे यकीन है आज़ाद मैदान भी पूरा भरने के लिए मुझे टाइम नहीं लगेगा। लेकिन मेरे भाइयों सब्र करो, इंशाल्लाह देर होगा लेकिन दुरुस्त होगा। आपा जब भी बाहर आएगी सबका एक एक पैसा देगी, और मुझे पूरा यकीन है सबका पैसा अपना
जैसे हम कहते हैं ना बैंक में डिपॉजिट रखते हैं, तो समझो कि ये पैसे आपके डिपॉजिट हैं, कहीं भी नहीं जाएंगे एक रुपया भी। हाँ, जिस भाई ने कंप्लेंट किया है मैं उनके बारे में नहीं कह सकता कि उन्हें पैसा कोर्ट देगी या नहीं देगी, क्या करेगी, कब देगी, ये मैं गारंटी दे नहीं सकता। लेकिन आपा की गारंटी 100% दे सकता हूँ मैं आपको कि आपके पैसे कहीं नहीं जाएंगे, आपा जरूर देगी। देर होगा लेकिन दुरुस्त होगा, अच्छा होगा, बहुत अच्छा होगा। इसमें आपको घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। मैं मानता हूँ देर होगा, इसकी मैं गारंटी दे नहीं सकता कि आपा कब भार आएगी, कितने दिन में भार आएगी, कितने महीने भार आएगी, लेकिन भार ज़रूर आएगी, ये गारंटी मैं दे सकता हूँ। और पैसा एक एक रुपया आपका कहीं भी नहीं जाएगा, जिंदगी रही तो पैसा आपका हिफाजत से, जिंदगी के आगे कुछ भी नहीं है मेरे भाइयों। ये पैसा पैसा ही है, कोई ये आपका खिलौना नहीं है जो टूट जाएगा, ये पैसा आपका सेफ है। आप बस अपनी खामोशी इख्तियार करें, अपने आप को संभालें, अपने आप को रोक के रखें, गलत लोगों से मिलने जुलने से रोकें, गलत लोगों की बातों से रोको, गलत लोगों की वीडियो से बचें मेरे भाइयों। इससे ज़्यादा ना कहते हुए मैं आज जो मेरे पे जो केस किया हुआ है, कंप्लेंट किया हुआ है, एफआईआर किया हुआ है, झूठी एफआईआर है, ये सब लोग देख रहे हैं, और ये दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। ये तो ऐसे हंसी आती है ऐसे इंसान के ऊपर जो जिसके अंदर दम नहीं वो दम कहीं और निकाल रहा है। अल्लाह हाफिज़, सलाम अलैकुम।